हेलो हाय नमस्ते बबिता आपण मान वेलकम करछि आज गोटे फ्रेश ब्लॉग को। तो समस्त को गुड मॉर्निंग। ए बाजलानी 10:30 एक्चुअली ये मॉर्निंग मॉर्निंग फोन कले ड्यूटी आसी मत कहले कि चिकेन आनी कि आज चिकेन हेनी घरे तो बाहर चूल्हा प्रस्तुत होची तो से रोषे करेंगे। तो चलो देखा से कौन कर से बसिकी चुल्ली लगौं चिकेन ये जी बस तो राखी पड़ो ये होचंदी जगन्नाथ बलभद्र भाया चुली जोड़ा कि चुली जमा जल नाला लक्ष्मी माने दया ना कि हेनी चुली जलियार ना धरनी धुआं खाली बाहर। हाँ टिके जल्ला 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 पियाज पियाज पूरा गोटा मसला पकई क्रिस ये बसिकी नाई सरी ठिया देखुची बस चेयर पकई बसी देखुची। तो रोषे करिया भितर गोटे गोटे दुखर घटना घटी जाइए कहीं आमर जो शुआटे थिला सब माने केते दिन है छोट बेले ये थिला से आज पंजरा भितर नाही पंजरा पूरा खाली एबे कड़े उड़ी जाइए आमको भी जना ना पंजरा तार ताटिया फाटिया सब थुआ जाइए सी किंतु ना कड़े गल के जानी कारण से पिला दिन ये रही तो पंजरा भितर रही तो से बोधे उड़वा शिखी नहीं मुझे जानी उड़ी पार किंतु बाहर दुनियार किसी भी जानी से उड़ी अच्छी कौन नहीं जानी सब माने मुझे क्या टच करे पशु पक्षी की किंतु किसी सही पारे मत केमती फिल हुए सब दूरे रही पछे मोर मन भितर गोटे थाए अजब प्रकार गोटे थाए से प्रति ए सी ना माने माइंड रे खाली मुहटा चेहराटा लगुच आ सब दुख आंकु टिके लगुच कहीं ये ही आने को ट्राए करते पूरा कांदी पकड़े बेसी दुख लगुनि के कि लगुच मत माने एमती निज मोर गोटे सबुदिन रोला ना आखिरे माने लगुन चेहरा खाली देखा तुमको मत लगुन घर भर चिंचा चिंचा है तो घर भर थी तार पंजरा देखो पंजरा ये पर्यंत पंजुरी अच्छी पंजुरी भितर उड़ीगला शुआ कौन कमे केमती ये चिकेन बस मत कह कमे दियो ओ लो मो सुना मिठू मिस कर कांदुचु कांदन कांदन लुह पोछ मिठू आ चिंची हबनी कुआड़े पलैला मिठू मिठू कहला कुआड़े पलैला लो हाँ कुआड़े पलैला हाँ क्रिस बड़ मन दुख ओ लो हो हो चिकेन को के चिकेन कसा रेडी सेपटे ये चिकेन करसलानी मुझे भेज करसलानी कहीं आम भेज खाइबू आ चिकेन खाइबे भेज राज हो तो भेज राज हो मिक्स भेज जोटा कि बिना रसुण और पियाजर बैगण भी इवनिंग फ्रेंड्स। तो ये पहुँच गलु fe2mall जोटा कि आंब गाँव तो बहुत दिन पर कड़े जीव खेल अच्छी तो बुलाबुली करके जीवु।